हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ एक पॉप फिल्टर की अनबॉक्सिंग। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं ये है पॉप फिल्टर। दोस्तों, मैं इसको अमेज़न से मंगाया हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, पहले इसको चारों तरफ दिखा लेते हैं। ये जो मैं पॉप फिल्टर है मैं अमेज़न से मंगाया हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, इसका अनबॉक्सिंग करूँगा और आगे मैं बताऊँगा इसको कैसे क्या करते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर से ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों, चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। दोस्तों, देख सकते हैं ये जो कुछ लिखा हुआ है और ये मेरे हाथ पे है ब्लेड। तो चलिए इसको ब्लेड से अनबॉक्सिंग कर देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसको काट लेते हैं। काटने के बाद दोस्तों जो ब्लेड है, ब्लेड को साइड पर रखते हैं। साइड करने के बाद दोस्तों पहले आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो प्लास्टिक है इस प्लास्टिक को आपको हटाना है। प्लास्टिक को हटाने के बाद जो अंदर में है, प्लास्टिक के अंदर पे है जो पॉप फिल्टर की बॉक्स, उस बॉक्स को निकालना है। तो चलिए इसको काटना होगा, तो चलिए काट लेते हैं। दोस्तों, काटने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं और जो अमेज़न का स्टिकर है उसको हटा देते हैं और ये है हमारे पॉप फिल्टर। दोस्तों, जो पॉप फिल्टर है वो मोनो कंपनी की तरफ से अच्छा है। दोस्तों, यहाँ पे कुछ वगैरह वगैरह है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे एक यूज़र मेनू मिलता है, यहाँ पे लिखा हुआ है कितना रुपया मिले है और वहाँ पे कंपनी की तरह आते। चलो साइड पे रखते हैं। दोस्तों, ये है हमारी पॉप फिल्टर, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, पहले तो आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे माइक लगा हुआ है और एक पॉप फिल्टर कैसे यूज़ किया जाता है यहाँ पे दिखा रहा है। और दोस्तों, यहाँ पे मोनो माइक्रोफोन पॉप फिल्टर है, रेडी टू प्ले। और जो क्वालिटी का है, अच्छा क्वालिटी, वॉइस भी अच्छा देते हैं। अगर आप वीडियो पे यूज़ करोगे तो आपका जो ऑडियो का क्वालिटी है बहुत अच्छा होगा। दोस्तों, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, आप चाहो तो यहाँ पे रीड कर सकते हो स्क्रीनशॉट लेके। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो अच्छा क्वालिटी का है और यहाँ पे मोनो की तरफ से है और मोनो पॉप फिल्टर है। दोस्तों, मैं आपको इसको ऑन स्क्रीनशॉट दे दूंगा, आप लोग वीडियो देखते रहिए। दोस्तों, चलिए इसको जो प्लास्टिक से तो निकल लिया हो, आप इसको बॉक्स से निकालना है। चलो चलिए निकाल लेते हैं। दोस्तों, देख सकते हैं ये है हमारे पॉप फिल्टर की बॉक्स। तो चलिए इस बॉक्स को और ब्लेड से एक प्लास्टिक और है, इसको काटना है। तो चलिए इसको काट लेते हैं। और ब्लैक टिप लगा हुआ है, चलिए ब्लैक टिप को काट लेते हैं। दोस्तों, ब्लैक टिप से काटने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वो जो हमारी पॉप फिल्टर है अंदर है। तो दोस्तों पहले इसको निकाल लेते हैं। दोस्तों, देख सकते हैं ये है हमारी पॉप फिल्टर, जो कि अच्छा क्वालिटी है। जो वीडियो का क्वालिटी है वो इतना सुंदर आती है, जो क्वालिटी अच्छा है। और ये कंपनी की तरफ से क्या है, तो चलिए इसको भी सेट करते हैं चलिए। और जो है हमारे है मेन चीज़ पॉप फिल्टर, यहाँ पे आप देख सकते हैं और वायर वगैरह भी अच्छा है। और यहाँ से आप दोनों तरह से आप बातें कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हो, वहाँ से भी कर सकते हैं। और जो पॉप फिल्टर है वो अच्छा क्वालिटी है, जो पॉप फिल्टर की वायर है वो भी अच्छा है। दोस्तों, देख सकते हैं, पहले इसको दिखा देता हूँ पॉप फिल्टर की जो अच्छा क्वालिटी है। अगर आप इससे वीडियो करोगे, ऑडियो करोगे, तो आपका जो नॉइज़ वगैरह कम नहीं आएगा और वीडियो अच्छा आएगा। और यहाँ पे लोगो दे के रखा है और यहाँ पे वायर वगैरह भी अच्छा है। तो इसको आप ट्राइपॉड पे लगा सकते हो, चाहो तो आप जहाँ से मन चाहे वहाँ पर लगा सकते हो। माइक के सामने आप जहाँ से मन चाहे वहाँ पर लगा सकते हो। दोस्तों, वायर वगैरह है तो इसको भी देख लेते हैं। और दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे जो पॉप फिल्टर है वो एकदम स्मूथ जैसा है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हो इस वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जोर से ऑन कर लीजिए।